भाई लोग स्किप मत करना भाई, प्लीज़ भाई स्किप मत करना भाई। मैं कितना दिन से वीडियो डाल रहा हूँ लेकिन सिर्फ 3-4 व्यूज़ ही आ पाता है मुश्किल से, और लाइक तो 1-2 ही सिर्फ आ पाता है भाई। इतना ख़राब वीडियो डालते हैं भाई कि मेरा इतना मतलब आप लोग नहीं देखते हो भाई। प्लीज़ भाई सपोर्ट कर दिया करो भाई। आप स्वाइप कर देते हो, प्लीज कमेंट शेयर और फॉलो जरूर करें भाई। मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ, आप सपोर्ट करो भाई, फॉलो करो प्लीज। प्लीज भाई और बहन, प्लीज फॉलो के बटन पर अभी क्लिक करो।